गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो हो गई है सुबह, अभी बज रहे हैं सुबह के 8:30 और हो गई है मेरी चाय रेडी। और ये मैंने अभी कुछ सामान मंगवाया हुआ था, अभी ये सारा अरेंज करना है। और देख सकते हैं कि पूजा का भी सारा काम हो गया है, ये पूजा का भी हो गया है। और ये मेरा छोटा सा पूजा रूम है, आपने पहले भी देखा हुआ है। आज सुबह मौसम बहुत ही ठंडा ठंडा ही रहा। वैसे आप देख सकते हैं कि मौसम कैसा है। आज थोड़ी सी सूर्य भगवान दिख रहे हैं बट बहुत अच्छा नहीं है। और कल रात बहुत बारिश होने के बाद ना नदी में बहुत तेज़ पानी है, उसकी आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी। चलते हैं हम लोग नीचे। ये देख सकते हैं कि पानी की आवाज़ कितनी तेज़ है कि मेरे रूम तक भी सुनाई देता है। ये देख सकते हैं कितना तेज़ है आज पानी, और कितना मिट्टी मिट्टी सा भी हो रखा है। ये देखिए कितना पानी हो रखा है। अभी बारिश तो नहीं हो रही है, पर कहीं तो बारिश हुआ है जिसकी वजह से इतना मतलब कि वो है, तेज़ बहाव है। कल रात को यहाँ बारिश हुई थी पर बहुत तेज़ नहीं हुई थी, हल्की फुल्की ही हुई थी। और नदी में पानी आ गया है। चाय का कप और ये नज़ारा देख रहे हैं कितना सुंदर है। अब मैं भी आ गई ऊपर अपने रूम पे। ये था आज का मेरा छोटा सा ब्लॉग। थैंक्स फॉर वॉचिंग।